हे गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हमने आप लोगों को इस हाई स्पीड स्टैंड फैन को बना के दिखाएंगे। ये है एक ऑसिलेटिंग फैन, यानी चारों तरफ घूमने वाला फैन। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को देख के आप पता लगा सकते हो ये फैन कितना स्पीड में घूम रहा है और कितना ज्यादा हवा दे रहा है। इस फैन को रोटेट करने के लिए हमने गियर मोटर का इस्तेमाल किया है। इसमें कोई भी माइक्रो कंट्रोलर या आर्डिनो का इस्तेमाल नहीं किए है। सो फ्रेंड्स, अगर इस फैन का मेकिंग प्रोसेस आप देखना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हमने इस वीडियो में पूरा डिटेल्स स्टेप बाय स्टेप करके दिखाई है। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं।
not a game, it's a rich thing.